हैप्पी न्यू ईयर रमेश जी। आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। रमेश जी लफ्जों की तरह तुझे ख्वाबों में मिलेंगे, कि रमेश जी लफ्जों की तरह तुझे ख्वाबों में मिलेंगे, बनके महक तुझे गुलाबों में मिलेंगे। खुद को कभी अकेला न समझना, कि खुद को कभी अकेला न समझना, हम तो तेरे दिल में ये तेरे ख्यालों में मिलेंगे। नया साल मुबारक हो रमेश जी।